हेलो दोस्तों। आज की जो मेरी रचना है उसका जो टाइटल समुद्र है, क्योंकि ये मैंने लिखी ही समुद्र के किनारे बैठ के थी। और समुद्र जो इतनी विशाल जलधि का स्वामी है, हमेशा मुझे विस्मित करता है और मैं बहुत ही आश्चर्य से उसको देखना मुझे बहुत ही भाता है। तो उस समय के भाव हैं वो मैं प्रस्तुत कर रही हूँ। हे समुद्र, हे जलधिपति, हे जल के स्वामी, इतना क्यों इतराता है? इतना क्यों इतराता है? उमड़ता है, घुमड़ता है, घुड़कता है, मचलता है, कस बसाता है, उफन उफन के आता है। क्यों डराता है? बस क्यों डराता है तू? तू भी शायद खौफ की राजनीति करना तुझे भाता है। तुझे भी शायद खौफ की राजनीति करना भाता है। क्या अब भी अमृत छिपा है गर्भ में तेरे, जो तू पहले सारा विष बाहर निकाल फेंकना चाहता है? पर तुझे समझा दूं, शिव नहीं आएंगे अब। नहीं आएंगे शिव अब। नहीं पचा पाएंगे तेरा हलाहल इस काल में। वो त्रिनेत्रधारी है, वो इस काल में नहीं पचा पाएंगे तेरा हलाहल शायद। तेरा क्रोध समझ में आता है, पर तेरा क्रोध समझ में आता है, पर तू सबको लील ले, ये कहां की परिभाषा है? उसमें तू सबको ली ले, ये कहां की परिभाषा है? पल पल क्षण क्षण बदलते रंग देखे हैं हमने तुम्हारे। तेरी गुर्राहट में भी तो छिपा है न जाने कितना आक्रोश तुम्हारा। लेकिन लेकिन तू नियम से बंधा है। जानती हूं कि तू नियम से बंधा है, और यही तेरे मान की, सम्मान की, एक गौरव की पहचान भी है। सीमाएं लांघने से होता है विनाश। सीमाएं लांघने से होता है विनाश। अतः कभी करना भी मत तू ये प्रयास। तेरे दूधिया झागों में, तेरे दूधिया झागों की कसम है तुझे। हे समुद्र, तेरे दूधिया झागों की कसम है तुझे। तेरे तेरे प्रेमी चांद का भी वास्ता है तुझे, और यही तेरे मान की, सम्मान की पहचान है। सीमाएं लांघने से होता है विनाश, अतः मत करना कभी तू ये प्रयास। तेरे दूधिया झागों की कसम है तुझे, तेरे प्रेमी चांद का भी वास्ता है तुझे। मालूम है, मैं खूब समझती हूं, तेरे क्रंदन के पीछे छिपा है मासूम सा विश्वास, भोला आग्रह, उदार आश्रयदाता का भाव। न जाने कितने जीवों को अपने आगोश में समेटे है तू। बस यही तो कामना करता है ना, जियो और जीने दो। प्रकृति का सम्मान, जियो और जीने दो, करो प्रकृति का सम्मान। शायद तभी इस धरा को मिलेगा जीवन दान। हे जलधि, हे जलाधिपति, तेरा आक्रोश वास्तव में समझ में आता है। धन्यवाद।